बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मैं अल्हम्दुलिल्लाह आप सबकी दुआओं से बिल्कुल खैरियत से हूँ और आप सबके लिए अल्लाह पाक से बहुत सारी दुआएं हैं कि अल्लाह पाक आप सबको हमेशा खुश रखें, आबाद रखें और हमेशा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें, आमीन। और आज जो है वो किसी की बर्थडे है और किन की बर्थडे है ये मैं आपको अपने व्लॉग में आगे चल के बताती भी हूँ और दिखाती भी हूँ। और जिनकी बर्थडे है उनके लिए मैंने ये बर्थडे कार्ड लिया है और ये मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है। इसके ऊपर जो केक बना हुआ है वो इस तरह से लग रहा है जैसे रियल केक हो और ये येलो कलर मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है। पहले जो है वो कलर्स मैंने बहुत ज़्यादा डार्क वियर करना पसंद करती थी, लेकिन अब मुझे लाइट लाइट से कलर बहुत अच्छे लगते हैं। और अभी आज जो है वो मौसम काफ़ी अच्छा हो गया है, बारिश हो के हटी है और बहुत ही खूबसूरत मौसम है और बिल्कुल ऐसी फीलिंग्स आ रही हैं जैसे पाकिस्तान में बरसात के मौसम में हुआ करती थी। और यहाँ पे ये देखिए जगह जगह जो है वो पानी भी खड़ा है। तो यहाँ पर हम जो है वो एक रेस्टोरेंट में आए हैं और यहाँ पर हम पहले खाना खाएंगे और उसके बाद फिर हम जो है वो केक कट करेंगे। तो खाना यहाँ पर हर कोई जो है वो अपनी पसंद का ऑर्डर करके मंगवा रहा है और ये तरीका मुझे बहुत ही अच्छा लगा है कि जब भी आपने किसी की दावत करनी हो तो आप पहले जो है रेस्टोरेंट में जाके तो खाना वगैरह हर कोई अपनी पसंद का खा ले और उसके बाद फिर घर आके तो आप टी पार्टी कर लें। क्योंकि ये होता है कि अगर ज़्यादा लोग इनवाइट हों और घर में सारा अरेंजमेंट करना हो और एक बंदा ही करने वाला हो सब कुछ, तो वो बहुत ही थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। और किसी भी रेस्टोरेंट में जो है वो खाना अरेंज करने का ये भी फ़ायदा होता है कि हर किसी ने अपनी पसंद से जो ऑर्डर करना है, जो खाना है वो ऑर्डर कर लें, वो मंगवा लें। और क्योंकि घर में अगर हम हर एक की पसंद का ज़्यादा गेस्ट ने आना हो तो ख़्याल रखना ज़रा मुश्किल हो जाता है, हर एक की पसंद का हम नहीं बना सकते सम टाइम्स। तो ये तरीका बेस्ट है और कुछ हमें जो है वो बहुत ज़्यादा ना बर्तन निकालने पड़ते हैं, ना रखने पड़ते हैं, ना धोने पड़ते हैं। आप रेस्टोरेंट में खाओ और वहीं से जो है वो घर आ जाएं, तो ये तरीका सबसे ज़्यादा मुझे बेस्ट लगा है। और घर आके अब हमने जो है वो केक कट करना है और फैमिलीज़ में, फ्रेंड्स में बर्थडेज़ या किसी भी बहाने से जो पार्टीज़ अरेंज होती हैं उसका एक बहुत बड़ा फ़ायदा ये होता है कि हम ज़रा रूटीन से हटकर जो है वो थोड़ा सा एक गेट टुगेदर हो जाता है और हर कोई अपनी रूटीन से ज़रा उकताया होता है और एक दूसरे से मिलने का मौका भी कम मिलता है। ज़ाहिर बात है हर एक की अपनी अपनी ज़िम्मेदारियाँ, रूटीन लाइफ है। तो इस तरह की पार्टीज़ अरेंज करने से ये होता है कि हर कोई अपनी रूटीन से हटकर तो सब मिल बैठते हैं और एक दूसरे से मिलने का मौका मिल जाता है। तो इस तरह से मुझे बहुत ही अच्छा लगा आज के जो हमारे सारे फैमिली थी वो इकट्ठी थी एक जगह पे। बच्चे जो थे वो भी आपस में खूब इंजॉय कर रहे थे और कुछ बच्चे जो हैं वो बाहर जाके खेल रहे थे। जो छोटी बच्चियां उन्होंने भी आपस में खूब खेल रही थी और हम जो ख़वातीन हैं हमने भी खूब बातें की। और जो हमारे सारे मेल हजरात थे, मर्द हजरात थे, वो सारे आपस में बैठ के वो भी गपशप कर रहे थे। तो ज़रा रिफ़्रेश हो जाता है इंसान। और केक जो है वो अभी इस पे कैंडल्स लगा ली हैं, इसको कट करेंगे। और ये हमारे कज़न की बेटी की बर्थडे है और माशाल्लाह से मेरे बच्चे जो हैं ये बड़े हो चुके हैं, तो उनकी बर्थडेज़ वगैरह पे हम कहीं बाहर खाना खाने चले जाया करते हैं और कोई ज़्यादा पार्टी वगैरह अरेंज नहीं करते। क्योंकि जब बच्चे छोटे होते हैं तो तब वो बहुत ज़्यादा खुश होते हैं उनकी इस तरह से कोई बर्थडे वगैरह सेलिब्रेट की जाए तो। और जब बड़े हो जाएं तो फिर वो बात नहीं रहती। हम लोग भी जो है अपनी बर्थडेज़ वगैरह अब कहाँ सेलिब्रेट करते हैं। तो बस ये छोटे छोटे बच्चों की खुशियाँ होती हैं, बच्चों के शौक़ होते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो है वो केक काटने पे बच्चियाँ खुश होती हैं, बच्चे खुश होते हैं। इसके बाद फिर उनको जो गिफ्ट्स वगैरह मिलते हैं उस पे उनको बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट होती है कि हम लोग जो हैं अब अपने गिफ्ट्स ओपन करने लगे हैं, इनके अंदर से क्या निकलेगा। और जब भी किसी बच्चे को आप गिफ्ट दें तो उसको कोई ऐसी चीज़ दें जिससे कि वो कुछ सीखे, कुछ लर्न करे। और
अभी केक जो है वो कट हो गया था और बहुत ही मज़े का ये केक था और वेरी नाइस केक। और ये है कि यहाँ पर लोग जो हैं वो मीठा बहुत ही कम खाते हैं। तो जो पाकिस्तान में केक हुआ करता था, मैंने जो खाया हुआ है वो बहुत ज़्यादा मीठा था होता था। मतलब कि ना पता चलता था कि हम मीठा खा रहे हैं, लेकिन यहाँ पर जो केक हैं वो इतने मीठे नहीं होते जितने कि पाकिस्तानी केक मीठे होते हैं। और लेकिन अब मुझे आहिस्ता-आहिस्ता जो है वो आदत हो गई है। यहाँ पर जो ब्रेड भी मिलती है ना, वो भी इतनी मीठी नहीं होती जिस तरह से वो पाकिस्तानी ब्रेड जो है वो मीठी होती है। और अभी मैं अपने हाथ पर आपको दिखा रही थी कि शायद आपको कोई बूंदाबांदी हो रही थी, तो मैंने कहा शायद कोई पानी का बारिश का कतरा गिरे तो मैं आपको दिखा सकूँ। लेकिन जैसे ही हम गाड़ी में बैठे हैं ना, तो बहुत ही तेज़ बारिश जो है वो स्टार्ट हो गई थी और बहुत ही अच्छा लग रहा था मौसम, क्योंकि इतनी गर्मी के बाद जो है वो मौसम अच्छा हुआ है। तो सब लोग जो हैं वो इस बारिश को देख के बहुत ज़्यादा खुश हो रहे थे और ठंडक भी काफ़ी हो गई है। मतलब कि अब हम पंखे वगैरह जो हैं वो उनके बगैर भी गुजारा कर सकते हैं और पंखे बंद करके भी हम अपने घरों में बैठ सकते हैं, क्योंकि पिछले दिनों इतनी ज़्यादा गर्मी थी कि बिल्कुल भी जो है वो पंखों के बगैर गुजारा नहीं था। और हब्स बहुत ज़्यादा हो गई थी और यहाँ की जो गर्मी थी वो मेरे लिए तो बिल्कुल भी मुझे वो मतलब कि बर्दाश्त नहीं हो रही थी। चुभने वाली सूरज की रोशनी होती है और 39-40 तक टेम्परेचर चला गया था, लेकिन माशाल्लाह से देखें बारिश जो है वो स्टार्ट हो गई हुई है। और अभी काफ़ी ज़्यादा क्लिप्स ऐसे पड़े हैं जो कि मैंने जब हमारी भांजी आई थी तो उनके साथ कुछ वीडियोस बनाई थी, तो वो भी अभी मेरे पास शेयर करने वाली पड़ी हैं, एडिट करने वाली पड़ी हैं। तो इंशाल्लाह ताला जैसी वो भी एडिट हो गई तो वो भी मैं आप सबके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। मैंने आपको बताया था कि मैंने लंदन की काफ़ी सैर की है और मैंने आप सबके साथ जो है वो काफ़ी वीडियोस जो हैं वो शेयर कर दी हुई हैं, जो मैंने लंदन के डिफरेंट एरियाज़ का विज़िट किया है मैंने। बल्कि अगर आप मेरे चैनल पे जाएंगे तो आपको काफ़ी जगह पर वो जो वीडियोज़ हैं वो मिल जाएंगी इंशाल्लाह ताला। और ये अभी हम यहाँ पर तब आए थे अपनी भांजी के साथ ही, तो यहाँ से हमने जो है वो लेके खाते होते हैं चाइनीज़ फूड ये लेक साइड से, तो ये बहुत ही मज़े का होता है। और वो बता रही थी कि वो जहाँ से वो आई थी उस जगह का नाम था आई थिंक पराग, कुछ इस तरह का नाम था, मैं अगर गलत नहीं ले रही तो। वो कह रही थी कि वहाँ पर जो चाइनीज़ का टेस्ट होता है बिल्कुल ही फीका होता है, तो यहाँ पर पता चल रहा था कि हम चाइनीज़ खा रहे हैं। और काफ़ी ज़्यादा ये बायसेस्टर विलेज के कुछ क्लिप्स थे जो कि मैं उसकी वीडियो में ऐड करना भूल गई थी, क्योंकि कुछ जगह पर जहाँ पर हम दूर जाते थे ना घर से, तो वो ये हुआ करता था कि मेरे पास जो कैमरा होता था या मेरा मोबाइल होता था उसकी अगर बैटरी जो है वो ख़त्म हो गई है तो फिर मैं अपने हस्बैंड का फ़ोन यूज़ कर लिया करती थी, उसमें वीडियोस बना लिया करती थी। और समटाइम्स ऐसा हुआ है कि मेरे फ़ोन में जो वीडियोस पड़ी थी जब मैंने वो बनाई हैं एडिट की हैं, तो बहुत सारे उससे रिलेटेड क्लिप्स जो थे वो हस्बैंड के फ़ोन में थे, तो जो मैं ऐड करना भूल गई समटाइम्स मैंने ऐड भी कर दिए। तो बस मैंने सोचा कि अब जो रह गए हैं वो इंशाल्लाह ताला व्लॉग्स में साथ साथ आप सबके साथ मैं शेयर करती जाऊंगी। और यहाँ पर हम जो हैं ये इससे एक ब्रिज पे आए थे जिसको लंदन ब्रिज बोलते हैं, और ये सामने टावर ऑफ लंदन है और उसकी बिल्डिंग है। तो यहाँ की भी मैंने जो है सारी वॉक आप सबके साथ पहले भी शेयर की है, तो मैंने सोचा कि यहाँ पर मैंने फिर थोड़ी सी वीडियो बनाई थी, क्योंकि मैंने यहाँ की जो वीडियो है वो पहले भी आप सबके साथ शेयर कर दी हुई है। अगर आप कहेंगे तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक भी दे दूँगी। और मौसम काफ़ी अच्छा है यहाँ पर भी। जब हम आए थे तो बारिश स्टार्ट हो गई थी, उसकी भी मैंने वॉक सारी आपको दिखाई है कि कितनी तेज़ यहाँ पर भी बारिश हो गई थी। और हम अम्ब्रेला वगैरह बिल्कुल भी नहीं साथ लेके आए थे और बादल भी काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। मुझे तो सर्दियों का मौसम बहुत ज़्यादा पसंद है। आप सब लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपका फेवरेट मौसम कौन सा है। तो मुझे तो स्नो और सर्दी बहुत ज़्यादा पसंद है, इसके अलावा मुझे बाहर का मौसम भी पसंद है।
बस मेरा आज का व्लॉग जो है वो यहीं तक था और इंशाल्लाह ताला अब आपसे एक नए व्लॉग के साथ जो है वो मुलाकात होगी। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकॉन को भी ज़रूर प्रेस किया कीजिए। इससे ये होता है कि आपको मेरी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाया करेगी और ये बिल्कुल फ्री होता है। और अब मैं आप सबसे इजाज़त चाहूँगी। मुझे दुआओं में ज़रूर याद रखा करें और खुश रहें, हमेशा सबको खुश रखें, सबके लिए बहुत सारी आसानियाँ पैदा करें ताकि अल्लाह पाक भी आप सबके लिए बहुत सारी आसानियाँ पैदा करें। दुआओं में मुझे ज़रूर याद रखिएगा। फ़ी अमान अल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।